नहीं हुआ था। ये ड्रोन से देखा जाएगा तो पूरा वही नक्शा। आपको बोट राइड में यहाँ से भेजूंगा। ये उस तरफ का राउंड करा के लाएगा जिधर गाड़ी नहीं जाएगा। अब यहाँ पे 2 बोट राइड, 9 का मोटर बोट, 236 का होता है स्पीड बोट। स्पीड बोट आपको 3 मिनट में लाएगा, मोटर बोट आपको 10 मिनट में लाएगा। जैसा आप करना चाहें, ठीक है। फतेह सागर लेक। नहीं नहीं सर, ये जो लिखा हुआ है मोटर वोटर पहले कहाँ जाना भैया, थोड़ा आराम से चलो। तो ठंडा लगने लगा।